हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम शर्मा तिवड़गले। आप सभी लोग जानते हो कि मैं वेलनेस के ऊपर काम करता हूँ। तो आज आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वेलनेस प्रोडक्ट्स लेके आया हूँ। उसका नाम है एलिमेंट्स वेलनेस कफ नेल कफ रिलीफ फार्मूला। बहुत ही ज़बरदस्त कफ को रिलीव करने वाला ये हमारा प्रोडक्ट्स है। लेकिन उसके पहले मैं बताना चाहता हूँ अपना मार्केट का जो खांसी का जो प्रोडक्ट्स है उसके बारे में मैं बताना चाहता हूँ। जब भी हम लोग को सर्दी खांसी का प्रॉब्लम हो जाता है तो हम लोग डॉक्टर के पास जाते हैं। तो डॉक्टर हमको प्रिस्क्राइब करता है खांसी का दवा। जब भी हम लोग खांसी का दवा यूज़ करते हैं, जब भी यूज़ करने के बाद हम लोग को पूरा दिन नींद आती है, आलस आता है और सुस्ती महसूस हो जाता है। ओके, क्योंकि वो इतना अपना बॉडी के ऊपर असर बुरा हो जाता है, क्योंकि उसमें एक एंटी हिस्टामाइनिक ड्रग हो जाता है। वो ड्रग का इतना अपना बुरा असर हो जाता है और पूरा दिन आप लोगों को नींद आती है, आलस हो जाता है। ओके, तो ये खांसी नॉर्मली क्या होता है, तो खांसी किस प्रकार से आती है, खांसी को समझने के लिए पहले अपने को एलर्जी समझना पड़ेगा। ये एलर्जी तब होता है कि जब अपने बॉडी के ऊपर जो बाहर की कीटाणु या डस्ट ओके या बाहरी पदार्थ जब अटैक करते हैं तभी अपने को एलर्जी हो जाती है। और एलर्जी जब होती है तब अपना मस्ट सेल फूट जाते हैं और मस्ट सेल फूटने के बाद अपना एंटी हिस्टामाइनिक रिलीज़ हो जाता है और रिलीज़ होने के बाद अपना नाक से पानी आ जाता है, चिड़चिड़ापन महसूस होता है, गले में दर्द महसूस होता है। ओके, तो ये अपना सर्दी खांसी का तभी प्रॉब्लम हो जाता है। ओके, लेकिन ये जब भी अपना सर्दी खांसी का जब भी प्रॉब्लम हो जाता है ये एलर्जी की वजह से, तब अपना मार्केट का जो दवाई होता है वो जो मस्त से फूटना नहीं चाहिए उसके ऊपर काम नहीं करता है। वो काम उसके ऊपर करता है जो अपना बॉडी की अंदर जो रिलीज़ होता है एंटी हिस्टामाइनिक, वो एंटी हिस्टामाइनिक को समाप्त करने के लिए वो काम करता है, क्योंकि उसके अंदर पहले से एंटी हिस्टामाइनिक रहता है। तो जाहिर सी बात है वो एंटी हिस्टामाइनिक को ही समाप्त करता है। ओके, वो मस्ट सेल्स को फूटने से बचाने के लिए रोक नहीं पाता है। ओके, तो ऐसा मस्ट सेल्स को फूटने से बचाने के लिए ओके और खांसी के ऊपर प्रभावी हमारा जो अपना मेडिसिन है कफ, अभी जो मेडिसिन अपना कफ नेल, तो हमारे एलिमेंट्स वेलनेस के जो साइंटिस्ट लोगों ने बहुत ही अच्छा रिसर्च करके आधुनिक फॉर्मुलेशन को यूज़ करके ओके बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट्स लेके आया। वो है अपना कफ नेल रिलीफ फार्मूला। बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त फार्मूला है, क्योंकि ये 3 टाइप के ऊपर खांसी के ऊपर काम करता है। जैसे कि एलर्जी की वजह से होती है सूखी खांसी, और छाती में संक्रमण के बाद होती है गीली खांसी, और एलर्जी से भी होती है जो खांसी होती है उसके ऊपर ये अपना काम करता है। क्योंकि इसमें जो हमारा एलिमेंट्स वेलनेस का जो कफ सिरप है उसमें 9 प्रकार की हर्ब्स डाली है, जैसे कि तुलसी, वसका, यष्टिमधु, कुलांजल, शटी, ओके, ऐसे 9 प्रकार की हर्ब्स में डाली है। तो आप मार्केट का और हमारा कफ सिरप है उसमें आप ये अपना हर्ब्स आप कंपैरिजन कर सकते हो। ये बहुत ही प्रभावशाली है और बहुत ही अच्छा काम करता है। इसका काम ये अपना जो एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी अपना बॉडी को प्रदान करता है, क्योंकि इम्यूनिटी सिस्टम अपना वो टाइम पे खांसी के टाइम पे स्ट्रांग करता है। ओके, और ये आपको लेने के बाद अपना कफ सिरप लेने के बाद आपको नींद नहीं आएगी। ओके, ये बहुत अच्छी बात, खासी बात है, क्योंकि इसमें कौन से प्रकार का जो अल्कोहल अपना डाला नहीं है। ओके, और इसकी अच्छी बात है कि ये अपना जो अपना बलगम होता है वो बलगम को गीला करके बाहर निकाल देता है। ओके, ये बहुत अच्छी बात है। नॉर्मली जो अपना बाहर का जो मार्केट का सर्दी खांसी का जो मेडिसिन होता है वो मेडिसिन आपका बलगम को उधर ही दबाता है, बाहर नहीं निकाल देता है, तो आपको 3-4 महीने के बाद वापस सर्दी खांसी का प्रॉब्लम देता है। लेकिन ये हमारा जो कफ सिरप है उसका आपका बलगम को आपका गीला करके बाहर निकाल देता है। ये एक अच्छी बात है। ओके, तो बचाऊंगा। और दूसरी बात ये है कि इसमें बच्चों लोग भी आप ले सकते हैं। बच्चों लोग को, क्योंकि ये नॉर्मल मीठा है तो बच्चों लोग आराम से इसको ले सकते हैं और कोई साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि कोई अल्कोहल इसमें डाला नहीं है। और दूसरी बात एक खास करके सुटापा और डायबिटिक लोग भी ले सकते हैं। मीठा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये नेचुरल तरीके से बना है, मतलब इसमें शुगर नहीं डाला है, तो आप ये डायबिटीज़ लोग भी ले सकते हैं। ओके, तो मैं चाहूँगा एक बार इसको ज़रूर यूज़ करके देख लो। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट्स है। ओके, क्योंकि ये
कफ सिरप फार्मूला खांसी को सुलझाता है, आपको नहीं। तो एक बार इसको जरूर यूज़ करें। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय माय लाइफस्टाइल।